सुनो जी, चलो कुंभ नहाने। अरे मैं नहीं जाऊंगा। अरे क्या हुआ, क्यों नहीं जाओगे? अरे यार वहाँ बहुत भीड़ है, इसीलिए मैं नहीं जाऊंगा। अरे वो अपनी पड़ोसन भी जा रही है। क्या पड़ोसन भी जा रही है? तब तो मैं भी जाऊंगा। सुनो, तब मैं जल्दी से कपड़े पैक कर लूं? हाँ तुम कपड़े पैक करना, लेकिन सिर्फ मेरा ही करना, क्योंकि मैं अकेला ही जाऊंगा। क्यों, तुम मुझे नहीं ले जाओगे? अरे यार वहाँ बहुत भीड़ है और तुम उस भीड़ में खो जाओगी। मैं वहाँ से एक बोतल पानी ले आऊंगा और तुम एक बाल्टी पानी में डाल के नहा लेना।